Hello to all my lovely 8th graders joining from all across the country to get on this journey of learning social sciences with educator Nehal Agarwala. But before we begin with today's class, for all the new learners who've joined us today, I have an amazing news to begin this class with. You can now ace your exams using Unacademy by getting 10% off, yes, flat 10% off on Academy plus an iconic subscription by using my code NA01. Yes, अब आप अपने exams को ace कर सकते हो अगर आप Unacademy के plus और iconic subscription को use करते हो and उस पर आप 10% discount भी available है using this code जो आप अपने screen पे देख सकते हो NA01. Hello everyone, I am Nehal Agarwala, your educator for today, here to teach you social sciences and get on this journey of making history, civics and geography amazingly fun and interesting for you all. Ab Unacademy ke kafi sare free special class features bhi available hai jo aap avail kar sakte ho, which is absolutely free, right? Special classes pe ab aapko ye sare features free mein milenge, which includes live one-on-one interaction with the educator through the chat box. इमोजीज को यूज करके आप एजुकेटर के साथ जो आपको पढ़ा रहे हैं अपने स्पेशल क्लासेस में उनके साथ इंटरैक्ट कर सकते हो, उनको क्वेश्चन पूछ सकते हो यूजिंग द क्वेश्चन टैब. साथ ही साथ काफी सारे लाइव पोल ऑप्शंस और क्विज के ऑप्शंस भी है व्हिच विल कीप कमिंग अप थ्रू आउट द क्लासेस, जिनको आप यूज कर सकते हो टू चेक योर प्रोग्रेस. एंड देयर इज ऑल्सो अ पोल लीडर बोर्ड दैट्स अवेलेबल, जिससे आप अपने बाकी व्यूअर्स, अपने बाकी फ्रेंड्स के साथ कम्पीट कर सकते हो और देख सकते हो कि आप लीडर बोर्ड में कहां पर हो एंड हाउ इज योर प्रोग्रेस. एंड ऑल ऑफ दिस इज फॉर फ्री थ्रू द स्पेशल क्लास फीचर ऑफ Unacademy. सो डोंट फॉरगेट टू यू नो हिंज ऑन एंड वॉच अ फ्यू मोर ऑफ दी स्पेशल क्लासेस ऑन यूट्यूब विद Unacademy. साथ ही साथ जैसे कि मैंने आपको बताया कि प्लस सब्सक्रिप्शन पे अब 10% ऑफ है. दिस प्लस सब्सक्रिप्शन offers you a lot of benefits. Firstly, you can now avail all of these classes through subscription in an unlimited way and get the chance to get your doubts clear and be mentored by some of the top educators of India, jo aapke syllabus ko exhaustively cover karenge both breadth aur depth mein to ensure that they can give you quality content in the most minimal price, right? एंड साथ ही साथ आपको इनके द्वारा क्यूरेटेड स्टडी मटेरियल भी मिलेगा इन द पीडीएफ फॉर्मेट टू प्रोवाइड यू ऑल ऑफ दोज हैक्स, टिप्स एंड ट्रिक्स एंड नोट्स टू इंश्योर दैट द सब्जेक्ट इज राइट ऑन योर फिंगर टिप्स फॉर यू टू एस इट इन योर एग्जाम्स. ऑल्सो वी बिलीव एट Unacademy कि रिविजन और प्रैक्टिस बहुत ही इंपॉर्टेंट है टू सी योर प्रोग्रेस, टू नो वेर यू लैक, टू नो वॉट यू नीड टू इम्प्रूव ऑन एंड टू सी वॉट यू डूइंग बेस्ट, राइट? इसीलिए हम आपके लिए लेकर आए हैं प्रैक्टिस टेस्ट, लाइव टेस्ट सीरीज एंड बैच कोर्सेज थ्रू दिस सब्सक्रिप्शन. एंड ऑल ऑफ दिस इज पैकेज्ड एट जस्ट वन प्लेटफॉर्म फॉर यू ऑल एट Unacademy, जिस पे अब आपको 10% ऑफ मिल रहा है राइट नाउ इफ यू अवेल दैट ऑफर यूजिंग माई कोड NA01. So these are the various packages that are available for you. So right after this class, don't forget to go check out these packages. Know that the greater the number of months, the lesser is the price and the more are the benefits, right? So select the best suited package for you and don't forget to apply my code NA01. साथ ही साथ there's also iconic subscription which is available, जिसमें काफी सारे features है. आपको personal mentorship मिलती है अगर आप ये subscription लेते हो तो. हाँ जी, there's one mentor who will be completely associated with you, who will provide you your weekly progress report, who will curate study planners with you, who would love to interact with your parents and address their concerns, and will also host live doubt solving sessions with you for all those doubts and questions that might crop up in your mind. And all of this will be curated on the basis of your needs, your progress, your engagement, just to ensure that you ace your exams with flying colors. And all of these benefits using Unacademy subscription along with live classes, top educators, mock tests, quizzes, structured batch courses, and all of it with iconic subscription. Here on my screen you can see ki what are the different plans jo available hai. Funda dobara se same hai, right?
greater number of months that you subscribe for, the lesser is the price, but more are the benefits, right? So right after this class, make sure कि आप Unacademy के दोनों iconic और plus subscription को check out करें और मेरा code लगाना ना भूले NA01 for whichever plan that you choose to subscribe for to gain maximum benefits and to ace your academics with Unacademy. चलिए अब बिना किसी देर के let's begin with our first class for today. Right here I am with you all, Nehal Agarwala at 6:30, connecting with you at the YouTube platform from Unacademy channel. जो chapter आज हम cover करने वाले हैं, that is history का chapter 2, which is from trade to territory, व्यापार से लेके जमीन तक. Trade मतलब व्यापार, right? लेन देन. Trade to territory, territory मतलब जमीन, any kind of जमीन. It could be a जमीन that is as small as that of your backyard, your garden, or a zameen that is as big as that of the entire country of India, right? So, ab hum explore karenge in this chapter the various contents that are there for you today are these four contents. Jaise ki aapko yaad hai ki har class se pehle hum ek mind map banate hain. Main aapko batati hoon ki what is the historical or geographical or political journey that I am going to take you. So, aaj main aapko ek historical journey ke through lene jaane wali hoon. बट उससे पहले मैं आपको बता दूं व्हाट इज इन स्टोर फॉर यू टुडे, व्हाट आर द डिफरेंट इंटरेस्टिंग टॉपिक्स फ्रॉम द सेकंड चैप्टर दैट वी विल बी कवरिंग टुडे. उससे पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि हम ये चैप्टर को दो पार्ट्स में करने वाले हैं, राइट? किड्स आई अंडरस्टैंड कि कुछ कुछ चैप्टर्स लंबे होते हैं, तो इतना सारा कॉन्टेंट आपके लिए अब्जॉर्ब करना थोड़ा डिफिकल्ट हो पाता है. इसीलिए मैंने आपके कन्वीनियंस के लिए, आपके सुविधा के लिए इस चैप्टर को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, ताकि आप उस कंटेंट को जो भी मैं डिलीवर कर रही हूँ उसको अच्छे से अब्सॉर्ब कर पाओ, राइट? हमें जल्दी किसी बात के नहीं है. द आइडिया इज टू इंश्योर कि मैं जो भी पढ़ा पा रही हूँ वो आप तक पहुंचे, वो आपको समझ आए और आप उसको यूज करके अपने एग्जाम्स में एस कर सको और साथ ही साथ अपने नॉलेज बैंक को बढ़ा सको, राइट? सो लेट्स सी व्हाट द कॉन्टेंट्स दैट वी आर गोइंग टू कवर इन द फर्स्ट पार्ट ऑफ द लेक्चर फॉर चैप्टर 2 फ्रॉम ट्रेड टू टेरिटरी. सबसे पहले वी विल सी कि बैकग्राउंड क्या था, राइट? तो मैंने हमेशा आपको बोला कि हिस्ट्री में बैकग्राउंड, कॉन्टेक्स्ट, वो सिचुएशन, जिस सदी के बारे में हम पढ़ रहे हैं, जिस टाइम के बारे में हम पढ़ रहे हैं, उस समय क्या सिचुएशन है, उस समय सिचुएशन में क्या चल रही है, क्या बैकग्राउंड है, वो जानना बहुत जरूरी है, राइट? तो 1800 सदी में, दैट इज फ्रॉम 1700 टू 1800, इंडिया की क्या सिचुएशन थी, क्या चल रहा था, व्हाट वर द इवेंट्स, व्हाट इज द बैकग्राउंड, दैट इज द फर्स्ट टॉपिक दैट वी विल एक्सप्लोर टुगेदर. द सेकेंड टॉपिक इज द ईस्ट इंडिया कंपनी, EIC, जहां पे भी यूज हो ऑटोमेटिकली आपका माइंड स्विच होना चाहिए, उसका मतलब है ईस्ट इंडिया कंपनी. तो ईस्ट इंडिया कंपनी जो यूरोप की एक कंपनी है, ब्रिटेन की एक कंपनी है. ब्रिटेन कहाँ है? ब्रिटेन यूरोप में है, राइट? तो ईस्ट इंडिया कंपनी जो ब्रिटेन से है, उसके साथ और कौन से यूरोप से कंपनीज आई थी इंडिया में ट्रेड करने के लिए, व्यापार करने के लिए, राइट? और अपना हक जमाने के लिए इंडिया की ट्रेड में. दैट इज द सेकेंड टॉपिक दैट वी विल एक्सप्लोर. थर्ड टॉपिक इज, उसके बाद हम देखते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो ब्रिटेन से आई थी, वन ऑफ द ट्रेडिंग कंपनीज फ्रॉम यूरोप, वो कैसे धीरे धीरे करके एक्सपैंड कर रही है, बढ़ रही है, और उनका ट्रेड बंगाल में कैसे प्रगति कर रहा है, कैसे बढ़ोतरी कर रहा है तेजी से. दैट इज द थर्ड टॉपिक दैट वी विल सी फॉर टुडे. एंड द फोर्थ टॉपिक दैट वी विल सी कि ईस्ट इंडिया कंपनी बंगाल के ऊपर पूरी तरीके से कैसे कब्जा कर लेता है, एक्सपैंड करते करते, ट्रेड करते करते, वो कैसे पूरी तरीके से कब्जा करता है, कैसे वो व्यापार से टेरिटरी पे पहुंच जाता है, जमीन पे पहुंच जाता है, कैसे व्यापार के कब्जे से जमीन के पूरे पॉलिटिकल टेरिटोरियल कब्जे पे पहुंच जाता है थ्रू द बैटल ऑफ प्लासी, राइट? तो दीज आर द फोर टॉपिक्स दैट वी विल बी कवरिंग फॉर टुडे. नाउ लेट्स गेट ऑन दिस जर्नी एंड लेट्स सी व्हाट इज द फर्स्ट टॉपिक फॉर टुडे एंड लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड इट मोर इन डेप्थ, राइट? तो मैंने सबसे पहले कहा था कि मैं आपको बैकग्राउंड बताऊंगी, व्हाट इज द बैकग्राउंड, व्हाट इज द सिचुएशन, व्हाट इज द कॉन्टेक्स्ट लाइक ऑफ 18th सेंचुरी इंडिया. आखिर 18th सेंचुरी इंडिया, 1700 से लेके 1800 सदी के बीच में इंडिया में क्या चल रहा है. तो सबसे पहले आपको पता है कि कम से कम 16th सेंचुरी से लेके, दैट इज 1500 से 1600 के बीच में लेके, मुगलों का जो है, आपने अपने 7th ग्रेड में पढ़ा है कि मुगलों का जो राज है वो इंडिया में सबसे बड़े एम्पायर होते हैं और सबसे पावरफुल एम्पायर होते हैं इंडिया में, राइट? और कैसे वो इंडिया में तेजी से अपने पावर को बढ़ा रहे होते हैं, अलग अलग राजा होते हैं, बाबर, अकबर, हुमायूं, जहांगीर, शाहजहां,
और उसके बाद हम पढ़ते हैं औरंगजेब के बारे में. सो दीज आर द वेरियस मुगल एम्परर्स. सो औरंगजेब इज वन ऑफ द लास्ट पावरफुल, नॉट द लास्ट बट वन ऑफ द लास्ट पावरफुल, यू नो, ताकतवर मुगल राजा, जिनकी मौत हो जाती है कब, 1707 में. और औरंगजेब ने, जब औरंगजेब मुगल एम्पायर पे राज कर रहे थे, तब उन्होंने काफी सारी जगहों पे कब्जा कर लिया था, इंडिया की काफी सारी जगहों पे कब्जा कर लिया था. और वो स्टार्टिंग से ही उनका ये था, वो काफी एम्बिशियस रूलर थे, राइट. उनका स्टार्टिंग से ही ये मानना था कि जितना हो सके उतने ज्यादा यू नो वॉर्स लड़े जाए, और जितने हो सके उतनी ज्यादा टेरिटरी या जमीन को मुगल के कब्जे में लाया जाए, मुगल के पावर को बढ़ाया जाए, राइट. तो औरंगजेब ने जब उन्होंने राज किया, तब उन्होंने ये पूरी तरीके से कोशिश की कि जितनी ज्यादा टेरिटरीज हो सके वो मुगल एम्पायर की कंट्रोल में ला सके. लेकिन उनके मरने के बाद जो रूलर्स आए वो इतने पावरफुल या इतने स्ट्रांग नहीं थे कि वो इतने बड़े एम्पायर, जो इतना बड़ा एम्पायर जो बिल्कुल ही फैल चुका था औरंगजेब के अंदर, उनमें इतनी कुशलता नहीं थी, उनमें इतने स्किल्स नहीं थे, और वो इतने पावरफुल नहीं थे कि वो इतने बड़े एम्पायर का यू नो भार संभाल सके. तो उस औरंगजेब के मरने के बाद मुगल एम्पायर धीरे धीरे टूटने लगा, बिखरने लगा, और उनकी जो पावर है वो कम होता चला गया, वो डिक्लाइन होते चले गया, राइट. तो उसके बाद क्या हुआ, जो मुगल गवर्नर्स थे, जो सूबेदार थे, तो जो अलग अलग मुगल स्टेट्स है, जैसे मुगल का तो हमें पता है कि उनका जो शासन है, उनका कैपिटल था वो दिल्ली से था, तो राजा जो थे वो दिल्ली में बैठते थे, बट क्योंकि एम्पायर इतना बड़ा था, वहां पे अलग अलग उन्होंने पार्ट्स में, स्टेट्स में डिवाइड कर रखा था, राइट. और इन स्टेट्स में मुगल गवर्नर्स या सूबेदार या फिर जमींदार है ना, वो वहां पे देख रेख करते थे. लेकिन वो किसको रिपोर्ट करते थे, जाके वो एम्परर को रिपोर्ट करते थे जो दिल्ली में बैठते थे. तो करीबन सिस्टम ऐसा है कि जो एम्परर है वो सबसे ऊपर है, लेकिन क्योंकि इतना बड़ा एम्पायर है तो एम्परर ने कुछ कुछ जो जगह है उतने बड़े एम्पायर को छोटे छोटे हिस्सों में बांट दिया, और उस हिस्सों में उन्होंने गवर्नर्स को बिठा दिया जो देखते हैं कि उन हिस्सों में जो लॉ और गवर्नेंस है वो सही तरीके से चल रहा, और कुछ भी हो वो आके औरंगजेब या फिर जो भी मुगल एम्परर है उनको रिपोर्ट करते हैं. तो जब औरंगजेब मर गया और उसके बाद जो रूलर्स आए वो इतने बड़े एम्पायर का भार संभाल ही नहीं पाए, तो इसका फायदा अलग अलग जो गवर्नर्स और जो जमींदार्स है, जमींदार्स बेसिकली जिनके पास जमीन होती थी और जो टैक्स कलेक्ट करते थे, राइट, अपनी जमीन को रेंट पे दिया, उस पे लोगों को बोला कि ठीक है अगर तुम चाहे तो तुम कल्टीवेशन कर लो या जो भी, और फिर उनसे टैक्स कलेक्ट करना. तो ये जो जमींदार और गवर्नर जो सूबेदार है उन्होंने इसका फायदा उठाया और वो मुगल एम्पायर से बिखरने लग गए, टूटने लग गए, और उन्होंने अपनी छोटी छोटी रीजनल एम्पायर सेटअप कर ली, राइट. तो अब क्या हुआ, जो दिल्ली पहले सेंटर था भारत का, राइट, जहां से मुगल एम्पायर, जो मुगल एम्पायर थे वो राज करते थे, अब वो सेंटर नहीं रहा. क्यों? क्योंकि वो वीक होता चला गया, तो दिल्ली के पास उतना पावर रहा ही नहीं. तो इसी बीच क्या आता है कि ब्रिटिश एक ट्रेडिंग कंपनी, एक व्यापार की कंपनी आती है, और वो धीरे धीरे करके अपने व्यापार के बाद इंडिया पे कब्जा करना शुरू करती है, और वो धीरे धीरे करके इंडिया के रूलर्स बन जाते हैं, इंडिया पे राज करने लग जाते. तो एक साधारण ब्रिटेन से आई हुई कंपनी जो व्यापार के काम से आती है, वो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि वो धीरे धीरे करके एक व्यापार की कंपनी से कैसे इंडिया के रूलर्स बन जाते हैं, कैसे इंडिया पे राज करना शुरू कर देते हैं, राइट. तो ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया में आती कब है, अब हमें इतनी बड़ी जर्नी देखने के लिए कि एक कंपनी जो व्यापार करने आई है वो इंडिया पे कैसे रूल करने लगती है, ये जर्नी देखने के लिए पहले ये तो देखना पड़ेगा कि ये कंपनी आती कब है आखिर इंडिया में. तो 1600 में क्वीन एलिजाबेथ, जो तब ब्रिटेन की रानी होती है, वो ईस्ट इंडिया कंपनी को एक चार्टर देती है, बेसिकली एक फरमान देती है, एक डॉक्यूमेंट साइन करती है जो उन्हें बोलता है कि सिर्फ तुम इंडिया के साथ ट्रेड कर सकते हो. अब ब्रिटेन इतना बड़ा देश है, देयर विल नॉट जस्ट बी वन ट्रेडिंग कंपनी, सिर्फ एक व्यापार की कंपनी तो होगी नहीं, देयर वर अ लॉट ऑफ अदर ट्रेडिंग कंपनीज ऑल्सो, राइट. जैसे कि अभी इंडिया में भी सिर्फ कोई एक कंपनी थोड़ी ना बाहर की कंपनियों के साथ ट्रेड करते, कितनी सारी ट्रेडिंग कंपनीज है, राइट. तो सिमिलरली उस समय ब्रिटेन में भी काफी सारे व्यापार करने वाली कंपनीज थी, बट क्वीन एलिजाबेथ ने क्या किया, उन्होंने एक डॉक्यूमेंट साइन किया, एक चार्टर, एक फरमान साइन किया, जिसके तहत उन्होंने क्या किया कि ईस्ट इंडिया कंपनी को ये इजाजत दे दी कि सिर्फ तुम ही
इंडिया के साथ ट्रेड कर सकते हो। बाकी कोई भी कंपनी, कोई भी ट्रेडिंग कंपनी, व्यापार करने वाली कंपनी ब्रिटेन में इंडिया के साथ ट्रेड नहीं कर सकती, राइट। और ईस्ट इंडिया कंपनी एक तरह से मर्केंटाइल कंपनी थी, राइट। मर्केंटाइल कंपनी मतलब जो चीजें खरीदती थी और फिर उसको अपने प्रॉफिट के लिए बेचती थी। जैसे उन्होंने इंडिया से कुछ खरीदा और फिर उन्होंने जाके उसे ब्रिटेन या कहीं और पे बेचा और फिर उससे प्रॉफिट कमाया, तो उसे हम एक मर्केंटाइल कंपनी कहेंगे, राइट। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया, उन्होंने सी के थ्रू, उन्होंने जहाज के थ्रू सी में बैठ के सी रूट यूज करके उन्होंने इंडिया में अपना ट्रेड करना शुरू कर दिया। जैसे उन्हें इजाजत मिली वैसे वो इंडिया पहुंचे। और वो क्या करते थे, वो दे ब्रॉड चीप एंड सोल्ड डियर। इसका मतलब क्या था कि वो चीप मतलब वो कम दाम में खरीदते थे और बाद में बहुत ज्यादा दाम में वही सारी चीजें जाके बाहर बेचते थे, राइट। तो वो इंडिया से जो भी चीजें खरीदते थे वो काफी कम दाम में खरीदते थे और बाद में प्रॉफिट कैसे कमाते थे, उन्हीं चीजों को बहुत ज्यादा दाम में बेच के। लेकिन अब सिर्फ अकेली ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं थी ब्रिटेन से जिनको इंडिया के साथ ट्रेड करना था या जिनको इंडिया की चीजों में ट्रेड करना था, राइट। और भी कई सारी कंट्रीज या कई सारी ट्रेडिंग पावर्स थी यूरोप से जो ऑलरेडी इंडिया में थी, जैसे पोर्चुगीज। इनफैक्ट पोर्चुगीज सबसे पहले आए थे इंडिया। इनफैक्ट इंडिया सबसे पहले एक पोर्चुगीज सेलर ने ही डिस्कवर किया था जिसका नाम था वास्को डगामा। वास्को डगामा ने वो रूट डिस्कवर किया, सी रूट डिस्कवर किया यूरोप से लेके इंडिया तक, राइट। उससे पहले इंडिया तक का जो सफर था वो बहुत ही कठिन, बहुत ही मुश्किल और बहुत ही लंबा था। लेकिन वास्को डगामा ने 1498 में इंडिया के तरफ एक सी रूट डिस्कवर कर लिया यूरोप से, राइट। तो ये बंदा जो आपको सामने दिख रहा है इसका नाम है वास्को डगामा, एंड ये एक सी के वॉयज पे जाता है। ये पोर्चुगल आपको दिख रहा है, राइट, पोर्चुगीज है ये। तो ये आता है और ये कैसे सी रूट डिस्कवर करता है अफ्रीका के केप ऑफ गुड होप से लेके इंडिया तक, राइट। तो आप जो ये रूट देख पा रहे हो ये सी रूट है। तो इसके बाद जब इसने ये सी रूट डिस्कवर कर लिया फ्रॉम यूरोप टू इंडिया वाया द केप ऑफ गुड होप, केप ऑफ गुड होप से जाते हुए, फिर उसके बाद जो यूरोपियन पावर्स आने लगे उन्होंने भी यही ट्रेड रूट इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। तो सबसे पहले कौन सा यूरोपियन पावर अपना हक जमाता है, पोर्चुगीज जमाते हैं अपना हक, है ना। जैसे 1498 में वास्को डगामा ये सी रूट डिस्कवर करता है फ्रॉम यूरोप, फ्रॉम पोर्चुगल टू इंडिया, राइट। उसके बाद हम देखते हैं उसके बाद पीछे पीछे और भी ज्यादा यूरोपियन पावर्स और भी ज्यादा अलग अलग देशों से ट्रेडिंग कंपनीज आदि शुरू कर जाती है। डच वाले लोग आने शुरू कर जाते हैं, राइट। वो 1700 सदी में भी आना शुरू कर जाते हैं, दैट मीन 1600 से 1700 के बीच में। और वो ये सारी पॉसिबिलिटीज देखना शुरू कर सकते हैं कि वो इंडिया के साथ कैसे ट्रेड कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंच भी आ जाते हैं, ठीक है। एंड फ्रेंच और ब्रिटिश के बीच में काफी भयंकर कॉम्पिटिशन होता है ट्रेड को लेके। और पोर्चुगीज तो आते ही है, इनफैक्ट वो सबसे पहले आते हैं जब वास्को डगामा खोज कर लेते हैं इंडिया की यूरोप से लेके इंडिया तक वाया द केप ऑफ गुड होप इन 1498। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ब्रिटेन के अलावा तीन और कंपनीज आ जाती है, तीन अलग अलग देश से, डच, फ्रेंच और पोर्चुगीज, राइट। तो जो क्वीन एलिजाबेथ है उन्होंने तो सिर्फ ब्रिटेन की कंपनी को मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी को बोला था कि ब्रिटेन से कोई और कंपनी नहीं आ सकती ट्रेड करने के लिए, लेकिन वो तो सिर्फ ब्रिटेन की रानी है, वो दूसरे यूरोपियन कंट्रीज को थोड़ी ना रोक सकती है, नहीं ना। तो इसीलिए दूसरे यूरोपियन कंट्रीज तो आ ही सकते हैं ट्रेड करने, लेकिन ब्रिटेन से सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी आ सकता है, बाकी सब कंपनीज को अलाउड नहीं है अकॉर्डिंग टू द चार्टर या द डॉक्यूमेंट विद क्वीन एलिजाबेथ साइंड। लेकिन बाकी यूरोपियन कंट्रीज तो आ ही सकती है, राइट। तो फ्रेंच, डच, पोर्चुगीज भी आती है और पॉसिबिलिटीज देखती है कि वो इंडिया के साथ कैसे ट्रेड कर सकती है और प्रॉफिट कमा सकती है, राइट। तो अब ये सब कंपनीज आ तो गई है, बट वो इंडिया क्यों आए हैं, इंडिया में क्या ऐसी चीजें, क्या ऐसी प्रोडक्ट्स है जो इन ट्रेडर्स को, जो इन व्यापारियों को अट्रैक्ट करता है, राइट। तो ऐसे काफी सारी चीजें जिनका डिमांड बहुत ज्यादा बाहर था, काफी ऐसे इंडियन प्रोडक्ट्स जिनका डिमांड बहुत ज्यादा बाहर था, तो इसीलिए वो उससे अट्रैक्ट होके, उससे आकर्षित होके इंडिया आए ताकि वो सारी चीजें इंडिया में देखें, बाय चीप में खरीद सके, कम दाम में खरीद सके और ज्यादा दाम में सेल डियर मतलब ज्यादा दाम में उसको बाहर बेच सके। व्हाट वर दोस थिंग्स, दो चीजें। पहला था क्लॉथ, किस टाइप का क्लॉथ, फाइन क्वालिटी सिल्क एंड कॉटन क्लॉथ जो इंडिया में प्रोड्यूस था। दूसरा था स्पाइसेस, मसाले,
लाइक पेपर, क्लव्स, सिनेमन, कार्डमम, ये सारे मसाले, ये सारे स्पाइसेस जो इंडिया में पाए जाते थे दैट वर इन वेरी हाई डिमांड एंड ऑल्सो क्लॉथ लाइक सिल्क एंड कॉटन इन यूरोप, राइट? सो दीज ट्रेडिंग कंपनीज यूज टू बाय ऑल ऑफ दीज थिंग्स रियली चीप, यूज टू सेंड इट टू यूरोप वाया द सी रूट एंड देन दे यूज टू सेल इट इन यूरोप इन यू नो अ लॉट ऑफ यू नो काफी ज्यादा अमाउंट पे 2x 3x प्रॉफिट बनाते थे, राइट? तो क्योंकि सारे यूरोपियन पावर्स जो थे, जो चार यूरोपियन पावर्स डच, पोर्चुगीज, फ्रेंच और इंग्लिश या ब्रिटेन, राइट, ब्रिटिश, चारों सेम प्रोडक्ट्स में इंटरेस्टेड थे, दैट इज क्लॉथ एंड स्पाइसेस. तो आपस में उनके बीच में कॉम्पिटिशन बढ़ गया, राइट, कि कौन कितना ज्यादा इन प्रोडक्ट्स को हासिल कर सकता है और कौन कितने ज्यादा प्रॉफिट में इन सब प्रोडक्ट्स को यूरोपियन मार्केट में बेच सकता है, राइट? लेकिन अब इतना ज्यादा कॉम्पिटिशन हो रहा है तो एक सिंपल फंडा ये समझिए कि अगर चार लोग कंपीट कर रहे हैं तो ये बात जायज है कि उनकी जो प्रॉफिट है वो रिड्यूस हो जाएगी. क्यों? क्योंकि हर इंसान ये चाहेगा कि लोग मेरे प्रोडक्ट खरीदें. और लोग आपके प्रोडक्ट क्यों खरीदेंगे अगर चारों लोग सेम प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं, डच, फ्रेंच, इंग्लिश और पोर्चुगीज, चारों सेम प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं यूरोपियन मार्केट में, तो आप डच का प्रोडक्ट क्यों खरीदोगे और पोर्चुगीज का प्रोडक्ट क्यों नहीं खरीदोगे जब वो कम दाम में प्रोडक्ट बेचेगा. लेट्स से कि एक पीस ऑफ सिल्क है, राइट, और वो पीस ऑफ सिल्क वो लोग इंडिया से खरीदते हैं 10 रुपए में, राइट, एंड देन ऑल ऑफ देम बाय इट इन लाइक 10 रुपीज. लेट्स से दे ऑल बाय इट इन 10 रुपीज एंड देन दे वांट टू सेल इट इन द यूरोपियन मार्केट. नाउ इफ एवरीवन इज सेलिंग इट इन 20 रुपीज तो आपके पास कोई वो नहीं होगा. लेकिन अब कॉम्पिटिशन बढ़ गया, सबको अपना मुनाफा बढ़ाना है, सबको ज्यादा सेल करना है, तो ब्रिटिश चालाक होके उसका दाम 20 रुपीज से 18 रुपीज कर देता है, राइट, तो उसका प्रॉफिट अब बाय 2 रुपीज घट गया. सिमिलरली अब ब्रिटेन, अब पोर्चुगीज देखते हैं, अरे ब्रिटेन ने तो 2 रुपए घटा दिया, अब लोग उसके पास जा रहे हैं और मेरा प्रोडक्ट नहीं खरीद, तो वो 17 रुपए कर देता है, तो उन्होंने अपना प्रॉफिट 3 रुपए घटा दिया, राइट. तो आप देख रहे हो एक तरीके से कॉम्पिटिशन शुरू हो जाती है. तो जैसे कॉम्पिटिशन शुरू होती है वैसे प्रॉफिट क्या होता है, वो रिड्यूस होना शुरू हो जाता है. तो इसीलिए अब ये चारों जो देशों से जो कंपनीज आई है ट्रेडिंग कंपनीज व्यापार करने के लिए, उनको फंडा समझ आ गया था कि वो ज्यादा प्रॉफिट सभी बना सकते हैं अगर वो अपने कॉम्पिटिटर्स को एलिमिनेट कर दे. मतलब ब्रिटिश सबसे ज्यादा प्रॉफिट तभी बना सकते हैं जब वो अकेला इंडिया से प्रोडक्ट्स खरीद रहा हो और यूरोप में बेच रहा हो, और ये तभी पॉसिबल है जब डच, फ्रेंच और पोर्चुगीज को वो इंडियन मार्केट से हटा सके, राइट. तो अब ये कॉम्पिटिशन शुरू हो गया और ब्रिटेन ने कोशिश शुरू कर दी अपने कॉम्पिटिटर्स को, दैट इज फ्रेंच, जट, डच और पोर्चुगीज को हटाने के लिए, ताकि वो इंडिया के साथ अकेले ट्रेड कर पाए और यूरोपियन मार्केट में सिर्फ ब्रिटेन के द्वारा पहुंचाई हुई गुड्स इंडिया से पहुंचे ताकि उनको मैक्सिमम प्रॉफिट मिल सके, राइट. तो इसके बाद शुरू हो जाती है ट्रेड वॉर्स, वॉर्स शुरू हो जाता है, लड़ाई शुरू हो जाती है इसको लेके कि कौन कितना ज्यादा ट्रेड के और या कौन कितना ज्यादा मार्केट पे कब्जा कर लेता है. तो इसीलिए पूरी 1700 से और 1800 सदी में हम देखते हैं, जैसे 1600 से लेके 1800 से लेके हम देखते हैं कि ये ट्रेड वॉर्स चलते रहते हैं. ये जो कंपनीज है ये एक दूसरे के शिप्स को डुबा देती है ताकि उनकी सप्लाई पहुंचे ही नहीं यूरोपियन मार्केट तक, या फिर वो कई बार रूट्स को ब्लॉक कर देती है, और कई बार वो आर्म्स फाइट में भी एक दूसरे से भिड़ते हैं, राइट. और इसी वजह से क्योंकि आर्मीज अटैक करने लगी तो इसीलिए उन्होंने क्या किया, पोर्ट वो जगह होती है सी के सामने जहां पे सारा कुछ आता है और फिर वहां से सी के द्वारा सामान भेजा जाता है. तो उन्होंने अपने पोर्ट्स को, क्योंकि पोर्ट्स पे बहुत ज्यादा अटैक होते थे और उनके काफी सारे सामान को डिस्ट्रॉय किया जाता था और उनके काफी ज्यादा लोगों को और ट्रेडर्स को मारा जाता था, इसीलिए कंपनीज ने क्या किया अपने पोर्ट्स को फोर्टिफाई करना शुरू कर दिया. मतलब अपने पोर्ट्स के आसपास किले बनाने शुरू कर दिए, लंबी लंबी दीवारें बनानी शुरू कर दी ताकि वो उसको प्रोटेक्ट कर पाए, राइट. तो इसके वजह से क्या हुआ, इन सब चीजों के वजह से ये कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे थे, ये सब चीजों के वजह से उनकी जो लोकल रूलर्स के साथ भी बहस शुरू हो गए. जो उस जगह के लोकल रूलर होते थे जहाँ पे वो ट्रेड करते थे उनकी आपस में तो लड़ाई चल ही रही थी, साथ ही साथ उनकी लोकल रूलर्स से भी लड़ाई शुरू हुई. क्यों? क्योंकि अब उनसे बात करना पड़ेगा, उनसे नेगोशिएट करना पड़ेगा, जगह लेना पड़ेगा फोर्टिफाई करने के लिए, उनसे नेगोशिएट करना पड़ेगा ताकि वो कम प्राइस में चीजें खरीद सके. तो इनकी वजह से कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो गई बिटवीन ब्रिटिश एंड बिटवीन दीज डिफरेंट ट्रेडिंग पार्टनर्स एंड लोकल रूलर्स. तो धीरे धीरे उनको समझ आ गया कि पॉलिटिक्स
और ट्रेड को अलग रखना बहुत डिफिकल्ट है, व्यापार और पॉलिटिक्स को अलग अलग रखना बहुत डिफिकल्ट है। धीरे धीरे ये सारे ट्रेडिंग पार्टनर्स को समझ आ गया, जो अलग अलग व्यापार करने वाली कंपनीज है। अब क्या होता है, अब हम सेकेंड टॉपिक की ओर बढ़ते हैं, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि ईस्ट इंडिया कंपनी अब शुरू करती है जोरों शोरों से अपना ट्रेड एक जगह पे, दैट इज बंगाल। तो ईस्ट इंडिया कंपनी अपना पहला फैक्ट्री कहाँ पे सेटअप करती है, हुगली रिवर पे। और हुगली रिवर जैसे कि आपको पता है इट इज इन बंगाल, राइट। एंड 1651 में ब्रिटिश अपनी पहली फैक्ट्री सेटअप करती है हुगली रिवर के सामने। आप हमेशा देखोगे कि जितने भी फैक्ट्रीज है वो यूजुअली रिवर के सामने सेटअप होते हैं। वो इसका कारण बता सकते हैं, सोचिए इसका कारण क्या हो सकता है ना। अगर आप सोच सकते हो तो वीडियो को पॉज करिए और कमेंट बॉक्स में लिखिए कि क्या कारण हो, वरना मैं आपको बताती हूँ कि दो सिंपल कारण क्या होते हैं। पहला कारण, क्योंकि सी से मोस्टली जो चीजें वो एक्सपोर्ट होती थी फ्रॉम इंडिया टू ब्रिटेन, तो उनका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बचा था। फैक्ट्री में प्रोड्यूस हुई, शिप में डाला, क्योंकि वो रिवर के सामने है, शिप में डाला और उसको फटाफट से भेज दिया, ठीक है, यूरोप में एक्सपोर्ट कर दिया। पहला। दूसरा, कुछ भी प्रोडक्शन के लिए पानी की बहुत ज्यादा जरूरत होती थी, तो इसलिए अगर आप वाटर बॉडी के सामने हो तो पानी बहुत इजीली एक्सेसिबल है। तो इसलिए दो रीजंस है कि जो भी फैक्ट्रीज या जो भी पोर्ट्स, तो ऑफकोर्स सी के सामने होगा, बट जो फैक्ट्री सेटअप होती थी वो रिवर के सामने सेटअप होती थी। तो पहला जो ब्रिटिश ने फैक्ट्री सेटअप किया था 1651 में, वो उन्होंने हुगली रिवर पे सेटअप किया था, राइट। एंड वो फिर ब्रिटिश का बेस बन चुका था, जहां से ब्रिटिश के जितने भी व्यापारी है, जिनको फैक्टर्स कहते थे, ब्रिटिश ट्रेडर्स को क्या कहते थे, फैक्टर्स कहते थे, वो वहां से ऑपरेट करना उन्होंने शुरू कर दिया। और धीरे धीरे उन्होंने वहीं पे अपना सेटलमेंट बना लिया, वो वहीं पे आके रहने लग गए, क्योंकि उनका सारा काम वहीं से होता था। वो धीरे धीरे आके ब्रिटिश ट्रेडर्स, मर्चेंट्स, जैसे जैसे ट्रेड बढ़ना शुरू हुआ, वो रादर देन ट्रैवलिंग सो मच, वो वहीं पे आके रहने लगे, दीज ब्रिटिश ट्रेडर्स और फैक्टर्स, ठीक है, वो फैक्ट्री के आसपास आके सेटल होने लगे, क्योंकि उनका काम वहां पे था, तो उनके लिए इट वॉज ईजी। एंड 1696 तक हम क्या देखते हैं कि उन्होंने एक किला बिल्ड करना शुरू कर दिया। क्यों? For all the British factors and all the British residents, they started building a fort for them, जहाँ पे वो रह सके near the factory. And 2 years later, उन्होंने क्या किया? उन्होंने एक British official को, और जो British Mughal officials है, sorry, उनको corruption, मतलब corrupt practices के through उनको bribe दिया, मतलब उनको कुछ पैसे खिलाए, कुछ घूस खिलाया, और उनको convince कर लिया कि वो company को जमींदारी rights भी दे दे उस जगह की, मतलब वो जमीन पे जो rights है वो मुगल ऑफिशियल्स उनको दे दे, ताकि वो वहां पे किला बना सके, ताकि वो वहां पे फोर्ट बना सके, सेटलमेंट बना सके, और इजीली ट्रेड कर सके, इजीली फैक्ट्री बना सके, इजीली एक्सपोर्ट कर सके, पोर्ट बना सके, उसको फोर्टिफाई कर सके, प्रोटेक्ट कर सके, राइट। तो उन्होंने मुगल ऑफिशियल्स जो वहां पे थे उनको घूस दिया, ताकि वो उनसे वो लैंड खरीद सके और उनपे उन उस जमीन पे उनका हक हो जाए, राइट। साथ ही साथ उन्होंने उस समय जो मुगल एम्परर था, याद रखना औरंगजेब 1707 में मरता है, तो इस समय पे एम्परर कौन है, मुगल्स का औरंगजेब, जिनका कब्जा बंगाल पे भी है। साथ ही साथ उन्होंने मुगल्स को क्या किया, उन्होंने मुगल के जो राजा है औरंगजेब, उसको अपनी यू नो क्लेवरनेस से, अपनी चतुरता से कन्विंस कर लिया, मैनिपुलेट कर लिया उसको, कि वो एक फरमान, एक ऑफिशियल ऑर्डर इशू करे, जिसके तहत ब्रिटिश क्या करे, वो ड्यूटी फ्री, दैट इज बिना टैक्स पे किए, बिना इंडिया के साथ ट्रेड कर सके। अभी आप क्या देखते हो, अभी अगर कोई भी कंपनी बाहर से आती है तो उनको एक टैक्स पे करना पड़ता है, अगर वो इंडिया से कुछ भी सामान खरीदती है और एक्सपोर्ट करती है बाहर। सिमिलरली उस समय पे भी अगर इंडिया सिल्क खरीद रही है तो हर सिल्क पे, हर कुछ मीटर कपड़े पे एक टैक्स लगता था, अगर उन्हें उसे बाहर भेजना है। लेकिन ब्रिटिश बहुत चालाक थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो उस समय के मुगल एम्परर थे औरंगजेब, उसको मना लिया, उसको कन्विंस कर लिया कि वो ड्यूटी फ्री, मतलब बिना टैक्स पे किए बिना ट्रेड कर सके। तो लेट्स से अगर वो टैक्स नहीं पे करे तो उनका ऑटोमेटिकली मुनाफा बढ़ जाएगा, राइट। कैसे? सपोज कि अगर वो एक कपड़ा सिल्क का 10 रुपए में खरीद रहे थे, उस पर 4 रुपए टैक्स लग रहा था, तो फिर उसे बेच रहे थे 20 रुपए में, तो उनको एक्चुअली प्रॉफिट 6 रुपए का ही हो रहा था, क्योंकि उनकी पूरी पूरी प्राइस पड़ रही थी 14 रुपए, 10 रुपए खरीदी की, 4 रुपए टैक्स की। अब लेट्स से कि वो टैक्स माफ हो गया, तो अब सिर्फ उनकी खरीदी का दाम लग रहा है, विच इज 10 रुपीज, एंड देन दे आर एक्सपोर्टिंग इट एंड दे आर सेलिंग इट फॉर 20 रुपीज, तो उनका शॉर्ट 10 रुपीज प्रॉफिट बन रहा है, रादर देन
6 rupees profit because they're saving that 4 rupees because they no longer have to pay tax. तो आप देख रहे हो कि ब्रिटिश ने धीरे धीरे अपने ट्रेड को और अपने प्रॉफिट को कैसे एक्सपैंड किया और अपना कब्जा वो कैसे व्यापार के मामले में बंगाल में जमाने लगे, राइट? कैसे एक फैक्ट्री सेटअप की, बट धीरे धीरे उस फैक्ट्री से उन्होंने सेटलमेंट सेटअप कर लिया, वहां पे फोर्ट बनाना शुरू कर लिया, जमींदारी राइट्स ले ली, फरमान इश्यू करवा लिया, सब कुछ अपने फेवर में उन्होंने करवाना शुरू कर दिया था। तो ये इंपॉर्टेंट क्रोनोलॉजी है जो मैंने आपके लिए बनाई है, तो आप जल्दी से इसका पिक्चर या स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको वीडियो को पॉज करके इसको नोट डाउन कर लीजिए। दीज आर इंपॉर्टेंट डेट्स जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। 1498 वास्को डा गामा डिस्कवर्ड इंडिया। 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी को चार्टर मिला किससे, क्वीन एलिजाबेथ से, कि वो आके इंडिया में ट्रेड कर सकते और उनके अलावा ब्रिटेन की कोई भी कंपनी ट्रेड नहीं करेगी, तो ब्रिटेन की तरफ से कोई कॉम्पिटिशन नहीं है, राइट? 1651 में ब्रिटिश ने अपनी पहली फैक्ट्री सेटअप की कहाँ पे, हुगली बंगाल में। 1696 में उन्होंने एक किला बिल्ड करना शुरू कर दिया और एक सेटलमेंट बना लिया बंगाल में। और 1698 में, 2 साल बाद, 1696 के 2 साल बाद ही उन्हें जमींदारी राइट्स मिल गए 3 villages की इन बंगाल में, इंक्लूडिंग कैलकटा जो तब कालीकट होता था। जमींदारी राइट्स मिलना मतलब वो जमीन उनके नाम हो गई और अब वो उस जमीन को रेंट पे दे सकते हैं, वो जो चाहे वो जमीन के साथ कर सकते हैं, वो जमीन को रेंट पे देके कल्टीवेट करवा सकते हैं और फिर टैक्सेस ले सकते हैं फार्मर्स से। तो इस तरीके से उन्हें 3 villages की जमींदारी राइट्स मिल गए 1698 तक, इंक्लूडिंग कैलकटा व्हिच वाज़ द मेजर सिटी ऑफ बंगाल, तब उसे कालीकटा कहते थे। दीज आर सम ऑफ द इंपॉर्टेंट डेट्स फॉर यू टू कीप इन माइंड। नाउ अब ब्रिटिश का ट्रेड तो एक्सपैंड हो रहा है, तो ऐसा तो नहीं है कि ब्रिटिश का ट्रेड एक्सपैंड हो रहा है तो सब कुछ बहुत आसानी से होगा। कुछ ना कुछ प्रोटेस्ट तो होगा, कुछ ना कुछ विरोध तो होगा। और विरोध किसके तरफ से आया? विरोध आया नवाब ऑफ बंगाल की तरफ से। जैसे मैंने आपको कहा उस समय बहुत सारे सूबेदार थे, जमींदार थे, वैसे उस समय नवाब्स भी थे, राइट? तो क्योंकि इतना बड़ा एम्पायर था मुगलों का, तो उन्होंने जो छोटी छोटी जगह उन्होंने नवाब्स के नाम कर दिया, तो वो नवाब उस समय था बंगाल का, ठीक है? नवाब ऑफ बंगाल को क्या समझ आ गया, उन्होंने ये देखा कि जो ब्रिटिश है वो उस फरमान का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, जो फरमान औरंगजेब ने दिया था कि वो ड्यूटी फ्री ट्रेड कर सकते हैं बिना टैक्स पे के, ना पे किए बिना ट्रेड कर सकते हैं, जो ब्रिटिश के अब जो व्यापारी है वो इसका गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि अगर आप देखोगे कि औरंगजेब ने ये फरमान किसको दिया था, सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी को, जो इंडिविजुअल ट्रेडर्स है, जो इंडिविजुअल व्यापारी है उनको नहीं दिया था, सिर्फ कंपनी को ये लाइसेंस दी थी। लेकिन जो इंडिविजुअल व्यापारी है कंपनी के अंदर भी, जो अकेले में भी ट्रेड कर रहे थे, इंडिविजुअल लेवल पे भी ट्रेड कर रहे थे, उन्होंने इसका गलत इस्तेमाल किया और उन्होंने भी ड्यूटी फ्री बिना टैक्स पे किए बिना ट्रेड करना शुरू कर दिया। और ऐसे बहुत सारे व्यापारी थे जो सिर्फ कंपनी के साथ जुड़े हुए नहीं थे बट वो इंडिविजुअल लेवल पे भी ट्रेड करते थे, लेकिन जो लाइसेंस है, तो ड्यूटी फ्री ट्रेड करने का, बिना टैक्स पे किए बिना ट्रेड करने का लाइसेंस है, वो सिर्फ कंपनी को मिला था, इंडिविजुअल ट्रेडर्स को, इंडिविजुअल व्यापारी को नहीं मिला था। लेकिन इंडिविजुअल व्यापारी ने इसका इस्तेमाल किया, इसका गलत इस्तेमाल किया इस लाइसेंस का, इस फरमान का। इसके वजह से बंगाल को काफी ज्यादा लॉस होने लगे। क्यों? क्योंकि अब लगभग कोई भी टैक्स पे कर ही नहीं रहा था उन चीजों के लिए जो वो बंगाल के लोगों से खरीद रही थी। तो उस समय जो बंगाल के नवाब है मुर्शीद कुली खान, वो उन्होंने इसको बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया, ठीक है? और जैसे कि हमने देखा कि जो नवाब का जो पावर है वो औरंगजेब के मरने के बाद बढ़ गया है ना, हमने स्टार्टिंग में इस बारे में बात की, जो सूबेदार्स, गवर्नर्स, नवाब, इन सब का पावर काफी बढ़ना शुरू हो गया औरंगजेब के जाने के बाद। तो मुर्शीद कुली खान के बाद मरने के बाद अलीवर्दी खान बन जाते हैं नवाब, उसके बाद सिराजुद्दौला बनते हैं, ठीक है? और ये सारे जो नवाब बनते हैं बंगाल के, इन्होंने ब्रिटिश का विरोध किया और ये सब काफी ज्यादा पावरफुल थे और इनका पावर बढ़ता चला जा रहा है आफ्टर औरंगजेब डेथ, राइट? क्योंकि उसके बाद जो राजा आए थे वो इतने पावरफुल नहीं थे और उसके बाद हम देखते हैं कि धीरे धीरे मुगल एम्पायर बिखरने लगता है और धीरे धीरे नवाब अपना खुद का रीजनल किंगडम, अपने रीजन में लोकल किंगडम्स बिठाने लगते हैं, ठीक है? तो ये जितने भी नवाब्स आए, इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो कंपनी के जो ऑफिशियल्स है, ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिशियल्स, उनको बोला कि यार देखो ये तो नहीं चलेगा, हमें काफी सारे लॉस हो रहे, तो आपको टैक्सेस वगैरह तो देने पड़ेंगे अगर आपको ट्रेड करना है। तो उन्होंने पहले तो ऐसे विरोध किया, उन्होंने बोला कि टैक्सेस देने पड़ेंगे वरना हम आपको व्यापार नहीं करने देंगे। दूसरा, पहले ब्रिटिश क्या करते थे, वो कॉइन्स मिंट करते थे, सिल्वर कॉइन्स, गोल्ड कॉइन्स मिंट करते थे, बनाते थे
जिससे वो ट्रेड कर सके, राइट। तो उन्होंने उसकी वो प्रोडक्शन, वो मिंट करना कॉइन्स को रोक दिया, तो वो ट्रेड में एक तरीके से रुकावट पैदा कर दी। तीसरा, जितने भी फोर्टिफिकेशन थे, जो किले बनने थे उनके प्रोटेक्शन के लिए उनके फैक्ट्री के आसपास, उन्होंने वो भी रोक दिया। तो तीन तरीके से विरोध किया, एक टैक्स मांगे, दूसरा जो कॉइन्स जो मिंट होता था, कॉइन्स प्रोड्यूस होता था उसकी प्रोडक्शन रोक दी, तीसरा फोर्टिफिकेशन रोक दिया, ठीक है। बट कंपनी भी चुप बैठने वालों में से थी, उन्होंने बोला कि हम ये सब कुछ कुछ भी एक्सेप्ट नहीं कर रहे, जो आपके डिमांड्स है ये सब सब इललेजिटिमेट है, ये सब सब हम नहीं एक्सेप्ट कर रहे। और उन्होंने इन रिटर्न क्या किया, बहुत ज्यादा बेइज्जती की नवाब की, उसको डिसरिस्पेक्टफुल लेटर्स लिखे, राइट। और उन्होंने साथ ही साथ नवाब को ये भी अक्यूज किया, उस पर ये भी इल्जाम लगाया कि वो उनके ट्रेड में इंटरफेयर कर रहे हैं और उनके ट्रेड को रूइन कर रहे हैं, उस पर पानी फेर रहे हैं। तो एक तरीके से आप देख रहे हो कि नवाब और जो ब्रिटिश है उनमें एक तरीके से वो भिड़ना शुरू हो गए, उनमें कॉन्फ्लिक्ट्स आ गई है, उनमें यू नो डिफरेंसेस पैदा होने लग गए। तो इसके बाद होता है द कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन ब्रिटेन एंड द ईस्ट इंडिया कंपनी, द ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी एंड द नवाब ऑफ बंगाल, और उनके बीच में एक बैटल होता है, एक उस बैटल को हम कहते हैं बैटल ऑफ प्लासी। तो ये आप जो फोटो देख सकते हैं इस इंसान का नाम है सिराजुद्दौला। ये थे उस समय नवाब ऑफ बंगाल जिन्होंने ये बैटल लड़ा था, बैटल ऑफ प्लासी। और कालीकट स्लैश कैलकटा आप देख सकते हो, ये जगह इज वेयर द ब्रिटिश या फैक्ट्री या वेयर हाउस था उनका, जहां से वो अपना ट्रेड कंडक्ट करते थे इंडिया का सारा, ये उनका मेन बेस था। मतलब वो इंडिया से जो भी ट्रेड कंडक्ट करते थे सारा सामान यहाँ पे आता था, फिर हुगली रिवर के थ्रू ये रिवर से जाता था, यहाँ से फिर अफ्रीका केप ऑफ गुड होप से फिर यूरोप जाके वो बेचते थे, राइट। अब बैटल ऑफ प्लासी था क्या, तो अब ब्रिटिश ने क्या किया, ताकि उन्हें मोर फायदे मिल सके, मोर कंसेशंस मिल सके, उन्हें और ज्यादा उनका ट्रेड इजी हो सके, उनके ट्रेड के टर्म्स एंड कंडीशंस इजी हो सके, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कोशिश की कि सिराजुद्दौला ये इंसान जो उस समय नवाब था बंगाल का, उसको हटाया और उसकी जगह एक पपेट रूलर रख सके। पपेट मतलब एक कठपुतली रूलर, कठपुतली आपने देखा होगा कि उसे एक जन मूव कर रहा होता है और उससे वो इंसान जैसे मूव करेगा वो वैसे मूव करेगा, तो एक कठपुतली, एक पपेट काइंड ऑफ रूलर जो ब्रिटिश जिसे अपने हिसाब से मूव कर सके, अपने हिसाब से चीजें करवा सके। लेकिन ब्रिटिश इसमें नाकामयाब रहे। लेकिन जैसे ही नवाब ने देखा कि ब्रिटिश कोशिश कर रहे हैं उसे पावर से हटाने के लिए, नवाब भयंकर गुस्से में आ गया, ही वॉज इन्फ्यूरिएटेड एंड ही डिमांडेड इमीडिएट एक्शन। एंड व्हाट डिड ही डिमांड फ्रॉम द ब्रिटिश वन, कि आपको ये सारी दखलंदाजी, जो भी इंटरफियरेंस है इन हम बंगाल की पॉलिटिक्स की, कि कौन नवाब बनेगा, कौन नहीं बनेगा, कौन क्या, यू नीड टू स्टॉप दैट इमीडिएटली, पहला। दूसरा, यू नीड टू पे टैक्सेस। तीसरा, जितना भी फोर्टिफिकेशन आप कर रहे हो, जितना भी किला बिल्ड कर रहे हो अपने फैक्ट्री को प्रोटेक्ट करने के लिए, दैट नीड्स टू बी स्टॉप्ड इमीडिएटली, राइट। इसके बाद ब्रिटिश ने डायलॉग करने की कोशिश की, नेगोशिएट करने की, बातचीत से चीजों को सॉल्व करने की कोशिश की, बट इट फेल्ड। तो क्या हुआ फिर, नवाब ने गुस्से में आकर ब्रिटिश की फैक्ट्री, ब्रिटिश का एक फैक्ट्री था एक जगह पे नोन एज कसीम बाजार इन बंगाल, ब्रिटिश ने, नवाब ने जाके ब्रिटिश की उस फैक्ट्री पे अटैक कर दिया। और साथ ही साथ उसने क्या किया, उस फैक्ट्री में जितने भी ब्रिटिश थे उनके सारे आर्म्स वार्म्स को लूट लिया, सारे ब्रिटिश ऑफिसर्स को कैदी बना लिया और उनको जेल में डाल दिया, और वहां पे जो फोर्टिफिकेशन हो रहा था, जो किले बनाने का सिलसिला चल रहा था उसको रोक दिया। और उसके जस्ट बाद नेक्स्ट स्टेप में नवाब ने अपनी सेना लेके उसने अटैक करने की कोशिश की, कहां ब्रिटिश का जो मेन किला था, है ना, फोर्ट विलियम जिसका नाम था, मैं एक्स्ट्रा पीस ऑफ इंफॉर्मेशन दे रही हूँ, वो ब्रिटिश का किला कैलकटा में फोर्ट विलियम जिसका नाम था, जो उनका मेन किला था, मेन सेटलमेंट उनका जहां पे था, उस पे अटैक करने की कोशिश की। उस किला का नाम था फोर्ट विलियम, आपकी बुक में नहीं है, जस्ट एन एडिशनल पीस ऑफ इंफॉर्मेशन। तो ब्रिटिश, एज यू नो, ब्रिटिश हैज अ रिकॉर्ड, ऑफ कोर्स ब्रिटिश चुपचाप बैठ के सुनेगी तो नहीं, द ब्रिटिश विल ऑल्सो रिस्पॉन्ड, द ब्रिटिश विल ऑल्सो ट्राई टू अटैक, राइट, बिकॉज उनके लिए ट्रेड काफी प्रॉफिटेबल था, दे विल नॉट गिव अप सो इजीली। तो ब्रिटिश ने क्या किया, ब्रिटिश जो बाकी जगहों पे व्यापार कर रही थी जैसे मद्रास और इन सब जगहों पे, उन्होंने मद्रास से फोर्सेस भेजे, ठीक है, और उनका लीडर कौन था, रॉबर्ट क्लाइव। और रॉबर्ट क्लाइव ने उस फोर्स के साथ, नवाब के साथ नेगोशिएट करने की, दोबारा से बातचीत करने की कोशिश की, बट कोई अंजाम नहीं निकला, ठीक है। तो जो आर्मी था जिसको रॉबर्ट क्लाइव लीड कर रहा था, ब्रिटिश आर्मी का जो मद्रास से आया था, वो बंगाल की आर्मी के साथ रॉबर्ट क्लाइव के लीडरशिप के अंडर
वो नवाब को अटैक कर देता है और दोनों नवाब की आर्मी और उसकी आर्मी एक जगह पे भिड़ती है जिसको हम कहते हैं प्लासी। इन दिस ईयर कॉल 1757 इसीलिए इट इज नोन एज द बैटल ऑफ प्लासी, क्योंकि जो ये बैटल होता है जिस जगह पे, उस जगह का नाम है प्लासी इन बंगाल। और नवाब जो है वो उसकी हार होती है इस बैटल में, ठीक है, एंड द ब्रिटिश विंस। और मेन कारण क्या होता है जिसके वजह से नवाब हारता है, क्योंकि एक जो उनका कमांडर होता है, जो उनका मिलिट्री कमांडर होता है, जो उनका सेनापति होता है, एक मीर जाफर, वो उसे धोखा देता था, वो ब्रिटिश के साथ हाथ मिला लेता है। क्यों? क्योंकि ब्रिटिश उसे प्रॉमिस करती है कि अगर तुम हमारे साथ हाथ मिला लोगे और अगर हम नवाब को हरा देते हैं, नवाब सिराजुद्दौला को हरा देते हैं, तो हमारे जीतने के बाद वी विल मेक यू द नेक्स्ट नवाब, राइट। तो मीर जाफर बिक जाता है, वो ब्रिटिश के साथ हाथ मिला लेता है, एंड इस वजह से जो नवाब है उनकी फौज काफी वीक पड़ जाती है और वो ब्रिटिश के अगेंस्ट प्लासी के बैटल में इन 1757 हार जाते हैं। तो ये होता है बैटल ऑफ प्लासी का अंजाम। दिस इज द प्लेस प्लासी, ये बंगाल में है, राइट। यहाँ पे बैटल ऑफ प्लासी होता है इन 1757। आई एम जस्ट गिविंग यू अ लुक ऑफ द मैप ताकि आपके लिए ईजी हो जाए पिक्चर बनाने के लिए, ताकि आपको पता हो कि कौन से जगह पे ये बैटल हुआ था। ओके, एंड वाई डिड बैटल ऑफ प्लासी इतना फेमस क्यों है? बिकॉज इट वॉज द फर्स्ट मेजर विक्ट्री ऑफ द कंपनी इन इंडिया। ये वन ऑफ द फर्स्ट बैटल्स होती है जो ईस्ट इंडिया कंपनी लड़ती है इंडिया के किसी रूलर, किसी नवाब के अगेंस्ट, और ये उनकी पहली मेजर विक्ट्री होती है, इसीलिए ये इतिहास में इतना इम्पोर्टेंट है, राइट। बिकॉज इट इज वो उनकी पहली मेजर जीत या विक्ट्री होती है इन इंडिया, बैटल ऑफ प्लासी 1757। Now what happened after the Battle of Plassey? जैसे कि उन्होंने मीर जाफर को प्रॉमिस किया था, अब मीर जाफर नवाब बन जाते हैं। नाम के नवाब पपेट रूलर, ब्रिटिश के हाथ में वो सरासर एक कठपुतली होता है, ठीक है। दूसरा, अब ब्रिटिश का जो प्राइम ऑब्जेक्टिव होता है, उनका मेन ऑब्जेक्टिव अभी भी ट्रेड होता है, ठीक है। उनको पॉलिटिक्स में कोई इंटरेस्ट नहीं है, उनको बंगाल पे रूल नहीं करना है, उनको बस ट्रेड करना है, व्यापार करना, मैक्सिमम प्रॉफिट कमाना है, राइट। तो अभी भी वो टेरिटरी के बारे में, जमीन के बारे में, इंडिया की जमीन पे कब्जा करने के बारे में नहीं सोच रहे, वो सिर्फ ट्रेड पे अपना हक जमाने के बारे में सोच रहे। बट सून क्या होता है कि कंपनी को ये पता चल जाता है कि ये काफी डिफिकल्ट है कि वो ट्रेड और पॉलिटिक्स को, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था, ट्रेड और पॉलिटिक्स को, व्यापार और पॉलिटिक्स को सेपरेट कर सके, राइट। क्योंकि कई बार वो देखते कि भले वो पपेट रूलर बिठा दे, भले वो अपने हाथों की कठपुतली बना दे किसी ऐसे इंसान को जो नवाब हो, बट वो भी आफ्टर अ पॉइंट ऑफ टाइम, कुछ समय बाद, वो भी दिक्कतें करना, प्रोटेस्ट करना, अड़चने डालना शुरू कर देते थे, राइट। सिमिलरली दैट इज व्हाट मीर जाफर आल्सो डिड। मीर जाफर आल्सो क्रिएटेड प्रॉब्लम्स फॉर द कंपनी, ही आल्सो प्रोटेस्टेड अगेंस्ट कंपनी एंड हिज पॉलिसीज, अगेंस्ट देयर यू नो अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस दैट दे वर कैरिंग आउट। तो फिर ब्रिटिश ने क्या किया, मीर जाफर को हटाया और एक नया नवाब ला दिया कॉल्ड मीर कासिम। और फिर जब मीर कासिम आल्सो प्रोटेस्टेड and he also created similar problems, so he was then defeated in a battle. फिर उन्होंने एक battle लड़ा मीर कासिम के साथ एक जगह पे, जिसका नाम है बक्सर, इसीलिए उसे कहते हैं battle of बक्सर, which happened in 1764. और उन्होंने मीर कासिम को हरा दिया इस battle में, which happens after battle of Plassey, right? तो अब हम क्या देखते हैं कि the company officials become nabobs, right? यहाँ पे एक heading and one of your headings in the chapter. What do you mean by this? कि अब हम देखते हैं कि जैसे ही ब्रिटिश ने इतना कब्जा कर लिया, ब्रिटिश यू नो एक तरीके से नवाब की पोजीशन पे खुद को फील करने लग जाते हैं, तो वो नवाब की तरह रहने लग जाते हैं, उसकी तरह फील करने लग जाते हैं, उनका लाइफस्टाइल उनकी तरह हो जाता है। इनफैक्ट कुछ कुछ ऑफिसर्स, जैसे क्लाइव जैसे ऑफिसर्स, रॉबर्ट क्लाइव जिन्होंने बैटल ऑफ प्लासी लड़ा था, उन्होंने काफी ज्यादा पैसे कमा लिए सिर्फ इंडिया आने के बाद, इतना करप्शन करके और यू नो इतना भ्रष्टाचार करके, राइट। इनफैक्ट कुछ ऑफिशियल्स, नॉट ऑल, समवेयर ट्रू एंड ऑनेस्ट, बट कुछ ऑफिशियल्स बहुत ज्यादा करप्ट थे। इनफैक्ट क्लाइव खुद इतना ज्यादा करप्ट था कि उसको अपने पोजीशन से हटाया गया था अपने भ्रष्टाचार को लेके, राइट। तो जब वो गवर्नर जनरल बने थे, उन्होंने काफी ज्यादा भ्रष्टाचार किया था, राइट। तो उनको खुद को क्रॉस एग्जामिन किया गया था इसके तौर पर, उन पर खुद पे इंक्वायरी बैठी थी इन 1772, उन्होंने 1774 में कमिट कर लिया था सुसाइड। तो ऑल्दो द इंक्वायरी did not prove anything, but because of the humiliation, because of everything, Robert Clive, who, you know, when he was the Governor General, because of the inquiry and everything else, because of the humiliation, he committed suicide in 1774.
some of them did feel like Nawab, some of them did made a lot of money, like Robert Clive, you know, they made 10 times the amount of money than when they came to India. But kuch aur bhi officials the jo survive hi nahi kar paye the India mein, because the weather of India, the conditions of India were very different, right? And wars ke wajah se they used to die in war, they used to die in diseases, right? And those who returned back to India more wealthy than they came to be known as Naboobs, which meant Nawabs, right? Like the anglicized version, the, you know, Europeanized version, the English version of Nawabs were known as Naboobs. So when they returned there, they were known as Naboobs and they lived like the Nawabs of India. So unka kafi baar mazak bhi udaya jata tha, unpe plays bante the, unpe stories likhi jati thi, unko mock karte hue, unko mazak udate hue ki देखो इंडिया से आया 10 साल रह के, एंड यू नो इंडिया रिटर्न नबूब्स एंड ऑल ऑफ दैट, राइट? जैसे आजकल हम कभी कभार मजाक उड़ाते हैं अगर किसी का एक्सेंट चेंज हो जाता है, कुछ चेंज हो जाता है कि ओ बड़ा यूएस रिटर्न्स, उस टाइप से, राइट? सो दिस इज व्हाट हैपेंड, दिस इज हाउ कंपनी रूल एक्सपैंडेड, दिस इज हाउ कंपनी फॉट सो मेनी बैटल्स, एंड दिस इज हाउ दे फाइनली गेन्ड कंट्रोल ओवर इंडिया आफ्टर बैटल ऑफ प्लासी एंड बक्सर इन 1757 एंड 1764 रिस्पेक्टिवली. So this was the part 1 of your lecture of chapter 2, From Trade to Territory. We will be covering the second part in the next lecture. So don't forget to log in on the Unacademy channel for grade 8 at the same time, 6:30 p.m. wherein I upload my content on social sciences every day and we get on this journey of making social sciences fun. But before that, don't forget to subscribe this channel ताकि आपको ये पता लग सके, ताकि आपको reminder मिले कि मेरी class आने वाली है, upload होने वाली है 6:30 p.m. पे. And do make sure to like this and share it ताकि आपके तरह और भी students इस content का use कर पाए और अपने exams को ace कर पाए. And also don't forget to check out the subscriptions, the plus and iconic subscriptions of Unacademy, and use my code NA01 to avail the subscription benefits and get flat 10% off. That's all from my side. Signing off, Educator Nehal Agarwala from the Unacademy platform. See you tomorrow at the same time, 6:30 p.m. Let's crack it together. Let's make social sciences fun.